दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आपके स्मार्टफोन का साउंड पहले से बहुत कम हो गया है तो आप उसको किस तरह से बूट कर सकते हैं। फिर वो आपकी रिंग वाली आवाज़ हो सकती है जिससे कि आप सॉन्ग सुनते हैं, या फिर आप जिस स्पीकर से बात करते हैं वो भी साउंड हो सकता है। दोनों में से कोई भी साउंड अगर आपका यहाँ पे डाउन हो चुका, आप उसको बूस्ट करना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो को देखने के बाद बहुत ही आसानी से कर पाएंगे। तो अगर आपके भी एंड्रॉइड फोन के स्पीकर की आवाज़ बहुत कम हो गई है तो आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको एक छोटी सी एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जिसका लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। सबसे पहले उस लिंक पर क्लिक करके आपको उस एप्लीकेशन को अपने फोन में इंस्टॉल कर लेना है। तो मैंने उस एप्लीकेशन को ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ। चलिए मैं डायरेक्ट उस एप्लीकेशन को आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो जैसे उस एप्लीकेशन को आप फर्स्ट बार ओपन करेंगे आपको कुछ इस तरह का वार्निंग वाला पॉपअप देखने को मिलेगा। तो यहाँ से आप इसको ओके कर दीजिए। इसको ओके करने के बाद नीचे की साइड आपको देख सकते हैं कि छोटा सा इंटरफेस आपको देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर आपको जो सेटिंग का आइकन देखने को मिल रहा है, आपको सिंपली सेटिंग वाले आइकन पर टैप कर देना है। जैसे आप सेटिंग वाले आइकन पर टैप करेंगे आपको यहाँ पे 4 ऑप्शन देखने को मिलते हैं, हेल्प, सेटिंग, मोर, एप्स और क्लोज का। तो आपको सेकंड नंबर पर जो सेटिंग का ऑप्शन है आपको इसको ओपन कर लेना है। इसको ओपन करेंगे यहाँ पर आपको फिर से 4 ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जैसे कि बूस्ट ऑन बूट, इसके अलावा शो वॉल्यूम कंट्रोल, यूनिफॉर्म बूस्ट, इसके अलावा मैक्सिमम अलाउ बूस्ट। तो आपको फर्स्ट वाले 3 ऑप्शन को ऐसे ही रहने देना, इसमें कोई चेंजिंग नहीं करनी है। आपको फोर्थ नंबर पर जो मैक्सिमम अलाउ बूस्ट का ऑप्शन है आपको इसको ओपन करना है। जैसे आप इसको ओपन करेंगे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे 60 पे सिलेक्ट है, तो आपको इसको मिनिमम यहाँ पे 50 या 40 पे कर लेना है। चलिए मैं यहाँ पे 40 पे कर लेता हूँ। आपको 40 या 50 से ज़्यादा इसको नहीं करना है, वरना हो सकता है कि आपके फ़ोन का स्पीकर भी डैमेज हो जाए। तो इसके बाद आपको इसको यहाँ से बैक लेना है। अब बैक लेने के बाद यहाँ पर आपको एक वॉल्यूम बटन नजर आ रहा है, आपको इसको यहाँ से इस तरह से इंक्रीज करना है और इसको आपको यहाँ से फुल कर देना है। आप इसको फुल करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सिर्फ 40% तक ही फुल हो पा रहा है, क्योंकि हमने इसको अंदर से 40% पे सेट कर दिया है। आप अंदर से इसको जितने परसेंट पे सेट करेंगे यहाँ से सिर्फ उतने तक ये बूस्ट होगा। अब इसके बाद में दोस्तों आप इसको यहाँ से बैक ले लीजिए। आपका काम यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब आप अपने स्पीकर के साउंड को दोबारा से सुनकर देख सकते हैं। स्पीकर का साउंड जो पहले बहुत कम आता था वो यहाँ पे काफी ज्यादा बढ़ जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों अगर आपके भी फोन के स्पीकर की आवाज काफी स्लो हो चुकी है तो इस एप्लीकेशन की हेल्प से आप उसको फिर से बूस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले से वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही।